हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ आपकी होस्ट स्मिता। वेलकम टू पैनल वेज। दोस्तों, नॉनवेज में मुझे फिश खाना बहुत पसंद है और प्रॉन्स तो मेरा वीक पॉइंट है। हमने आपके चैनल पर इसके पहले प्रॉन्स को लेकर ढेर सारी डिशेस बनाई हैं। आज हम माइक्रोवेव का इस्तेमाल करके बनाएंगे प्रॉन्स बिरयानी। ये बिरयानी स्वादिष्ट होने के साथ साथ बहुत झटपट भी बनती है। तो चलिए बनाते हैं प्रॉन्स बिरयानी। प्रॉन्स बिरयानी हम बना रहे 3 से 4 लोगों के लिए। इसके लिए हम लेंगे 1 कप लॉन्ग ग्रेन बासमती चावल, ये वजन में 200 ग्राम है। खड़े गरम मसालों में हम लेंगे 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, 2 छोटी इलायची, 4 लौंग, 1 बड़ी इलायची, 1 स्टार एनिस यानी कि चक्री फूल, 1 तेज पत्ता, कुकिंग ऑयल, नमक, जरूरत के अनुसार पानी, 250 ग्राम प्रॉन्स यानी कि झींगा। यहाँ हमने बड़े साइज के प्रॉन्स इस्तेमाल किए हैं। प्रॉन्स के हमने शेल्स हटाकर इन्हें डीवेन कर लिया है। 1 बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ 100 ग्राम, 1 बड़ा टमाटर बारीक टुकड़ों में कटा हुआ, ये वजन में 100 ग्राम है। आधा कप दही, दही को हमने विस्क कर लिया है, ये वजन में लगभग 125 ग्राम है। आधा कप फ्रेश धनिया बारीक कटा हुआ, 1 कप ब्राउन अनियन। माइक्रोवेव का इस्तेमाल करके ब्राउन अनियंस कैसे बनाते हैं, इसका वीडियो हमारे YouTube चैनल पर अवेलेबल है। 1 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून नींबू का रस, 2 हरी मिर्च टुकड़ों में कटी हुई, 2 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। यहाँ मैंने तीखी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर और 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। दोस्तों, चावल को हमने पानी से 3-4 बार धोकर साफ कर लिया है और इसे 30 मिनट तक पानी में सोक करके रखा है। अब हम इसे साइड में रखेंगे और अभी प्रॉन्स को मैरिनेट कर लेते हैं। एक बोल में डालेंगे प्रॉन्स, उस पर डालेंगे हल्दी, नींबू का रस और थोड़ा नमक। दोस्तों, हल्दी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है, इसीलिए हमेशा सी फूड को हल्दी और नींबू के रस से मैरिनेट किया जाता है। फिश का जो एक स्ट्रॉन्ग स्मेल होता है वो हल्दी और नींबू के रस से कम हो जाता है। ये मिक्स हो गया है। अब हम इसे 15 मिनट तक इस मैरिनेशन में रखेंगे। चावल भी हमारा सोख होके तैयार है। अब हम चावल पका लेंगे। चावल का हमने पानी निकाल दिया है और इसे एक माइक्रोवेव सेफ बोल में डाल दिया है। ये बोल के साथ ये एक लीड है। चावल को पकाने के लिए यहाँ हमने 1 कप चावल लिया है, तो हम इसमें 2 कप पानी डालेंगे। 1 टीस्पून तेल डाल देंगे। तेल डालने से चावल खुले खुले बनते हैं। सारे खड़े गरम मसाले भी हम इसमें डाल देंगे। तेज पत्ता, स्टार एनिस, बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी और छोटी इलायची। चावल में हम थोड़ा नमक डाल देंगे ताकि बिरयानी में हमारे चावल फीके ना लगे। मिक्स कर लेंगे। चलिए, अब चावल के बोल को हम रख देते हैं माइक्रोवेव में। बोल को हमने ग्लास ट्रे के बीचों बीच रख दिया है। हम माइक्रो मोड सिलेक्ट करेंगे। मेरे माइक्रोवेव की हाई पावर है 900 वैट। अब हम टाइमर से टाइम सेट करेंगे 12 मिनट का। स्टार्ट कर देते हैं। चावल को हमने 7 मिनट तक बिना ढके पकाया है। अब हम इसे ढककर पकाएंगे बचे हुए 5 मिनट के लिए। टाइमर रिज्यूम कर देते हैं। 12 मिनट का टाइमर एंड हो गया है। हमारा चावल पक गया है। अब हम इसे एक प्लेट में फैला देंगे। चावल को हमने इस तरह से प्लेट में फैला के रख दिया है ताकि ये जल्दी ठंडे हो जाए। और ये जो खड़े गरम मसाले हैं दोस्तों, इन्हें हम साइड में निकाल देंगे ताकि बिरयानी खाते वक्त ये किसी के मुंह में ना आए। इन गरम मसालों की वजह से चावल बहुत ही फ्लेवरफुल हो गया है। अब हम इसे साइड में रखेंगे और यहाँ लेंगे एक माइक्रोवेव सेफ बोल। इस बोल में हम प्रॉन्स को पकाएंगे। हम डालेंगे 3 टेबलस्पून तेल। तेल में डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ प्याज। मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको माइक्रोवेव में 3 मिनट के लिए पकाएंगे। देखिए दोस्तों, 3 मिनट में प्याज अच्छे से नरम हो गया है।
अब हम इसमें मिलाएंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे प्याज के साथ। अब हम इसको माइक्रोवेव में 2 मिनट के लिए पकाएंगे। दो मिनट में अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाता है। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर और सारे सूखे मसाले अब डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर और डाल देंगे स्वादानुसार नमक। इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इन सबको ढककर माइक्रोवेव में 4 मिनट तक पकाएंगे। देखिए दोस्तों, टमाटर कितने अच्छे से पक गए हैं। ये पूरी तरह से मशी हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे विस्क किया हुआ दही। दही को हम इस मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स हो गया है। दही मिक्स होने के बाद हम इसे वापस ढककर माइक्रोवेव में 3 मिनट तक पकाएंगे। तीन मिनट के बाद हमने बोल को माइक्रोवेव से बाहर निकाला है। ये देखिए दोस्तों, दही और मसाला एक साथ अच्छे से पक गए हैं। साइड से तेल भी छूटने लगा है। अब हम इसमें मिलाएंगे मैरिनेट किए हुए प्रॉन्स। प्रॉन्स को हम इस मसाले के साथ कोट कर लेंगे। वापस इसे ढककर माइक्रोवेव में पकाएंगे। प्रॉन्स को पकाने के लिए हम टाइमर सेट करेंगे 3 मिनट का। स्टार्ट कर देते हैं। दोस्तों, 3 मिनट के बाद हमने बोल को माइक्रोवेव से बाहर निकाला है। आइए खोलकर देख लेते हैं। दोस्तों, ढक्कन खोल के ही प्रॉन्स की इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि क्या बताऊं। हमारे प्रॉन्स अच्छे से पक गए हैं और ये जो ग्रेवी है उतनी ग्रेवी तो हमें चाहिए बिरयानी के लेयरिंग के लिए। तो चलिए अब हम बिरयानी की लेयरिंग शुरू करते हैं। बिरयानी को दम देने के लिए हमने यहाँ एक माइक्रोवेव सेफ बड़ा बोल लिया है। ये 1.25 लीटर का बोल है, यानी कि 1.75 लीटर। इसके साथ एक लीड आता है। सबसे पहले हम इस बर्तन को पूरी तरह से तेल से ग्रीस कर लेंगे। बॉटम और साइड्स में हमें तेल लगा लेना है। तेल की जगह आप यहाँ घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बर्तन को हमने ग्रीस कर लिया है। सबसे पहली लेयर हम प्रॉन्स की लगाएंगे। दोस्तों, ये प्रॉन्स को देख के मुझे तो इन्हें अब भी खाने का मन कर रहा है, पर मैं कुछ देर और कंट्रोल कर लेती हूँ क्योंकि कुछ ही मिनटों में हमारी मजेदार बिरयानी तैयार होने वाली है। हम ये प्रॉन्स की आधी ग्रेवी बर्तन में डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से एक लेवल में फैला देंगे। अब हम डालेंगे थोड़े ब्राउन अनियंस। उस पर डाल देंगे कटा हुआ धनिया। अब बारी आती है चावल डालने की। लगभग आधा क्वांटिटी चावल हम इस पर डाल देंगे। चावल को हम एक लेवल में फैला देंगे। अब ये बची हुई प्रॉन्स की ग्रेवी हम चावल के ऊपर डाल देंगे। सारी ग्रेवी हमने डाल ली है। ब्राउन अनियंस डाल देंगे, धनिया। अब हम डालेंगे बचे हुए चावल। दोस्तों, बिरयानी को हमने असेंबल कर लिया है। ऊपर से हम बस थोड़ा ब्राउन अनियन डाल देंगे और थोड़ा धनिया। अब हम एक कपड़ा लेंगे। कपड़े को मैंने पानी से गीला कर लिया है। इस कपड़े से हम बिरयानी बोल को कवर कर लेंगे और इसके ऊपर रख देंगे ये ढक्कन। अब हम इस बिरयानी को माइक्रोवेव में 3 मिनट तक दम देंगे। माइक्रो मोड सिलेक्ट करेंगे। माइक्रोवेव की हाई पावर है 900 वाट। टाइमर से हम 3 मिनट सेट करेंगे। स्टार्ट कर देते हैं। 3 मिनट का टाइमर एंड हो गया है। हमारी प्रॉन्स बिरयानी तैयार है। हम इस बिरयानी को बस 2 मिनट का स्टैंडिंग टाइम देंगे और इसके बाद गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। दोस्तों, ये गर्मा गर्म प्रॉन्स बिरयानी तैयार है। हमने इसे सर्व कर लिया है बुरानी रायता के साथ। दोस्तों, माइक्रोवेव की सहायता से बस 30 मिनट में
ये प्रॉन्स बिरयानी आप झटपट तरीके से बना सकते हैं। कभी वीकेंड पर अपने लंच या डिनर के लिए इसे बनाइए और हमें आपका फीडबैक बताइए इस वीडियो के नीचे कमेंट करके। हमें आशा है आपको आज का हमारा रेसिपी वीडियो जरूर पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग माइक्रोवेव रेसिपीज जानने के लिए हमारी माइक्रोवेव की प्लेलिस्ट चेक करना ना भूलें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अभी इस वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और साइड में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक करना भूलिएगा मत। हमारे रेसिपीज के नोटिफिकेशंस और चैनल के रेगुलर अपडेट्स इसके जरिए आपको मिलते रहेंगे। सो सब्सक्राइब नाउ एंड until next time, keep watching, enjoy cooking. Bye bye.